नाजरीन, आज की मेरी वीडियो उन माओ बहनों और बुजुर्गों के लिए है जो अक्सर औकात खांसी और सांस की तकलीफ में मुब्तला रहते हैं। तो उन हजरात के लिए मैं होम्योपैथिक की बेहतरीन मेडिसिन आपको मुतारफ़ करा रहा हूँ, जो आप घर में रखेंगे और उसको बर वक्त फौरी तौर पर इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपका खांसी और सांस की तंगी का मसला ठीक हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, अलशाफी ऑनलाइन से मैं डॉक्टर मोहम्मद सरफराज हर्बलिस्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल अलशाफी ऑनलाइन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, कमेंट्स करें और दूसरों को शेयर करें ताकि दूसरे भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो नाजरीन, अक्सर औकात मौसम की तब्दीली से खांसी और सांस की तंगी का मसाइल हो जाते हैं। तो वो लोग ख़ासकर जिनकी कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर होती है, बूढ़े हजरात, उनको अक्सर औकात मौसम की तब्दीली से खांसी और सांस की तंगी और नज़ला ज़ुकाम और जिस्म में टूट फूट और दर्दें होती हैं। और बाज़ औक़ात रात को सोते वक़्त खांसी और सांस की तंगी हो जाती है और उस वक़्त कोई डॉक्टर भी अवेलेबल नहीं होता। तो मैं आपको होम्योपैथिक की बेहतरीन मेडिसिन बताने जा रहा हूँ जिसको आप घर में रखें और बवक्त ज़रूरत एमरजेंसी में आप उनको फ़ौरी इस्तेमाल करें और उनसे फ़ायदा उठाएं। और अगर आपको ये मसला मुसलसल है, यानी खांसी और सांस की तंगी मुसलसल है, तो फिर आप ये मेडिसिन मुसलसल इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आपकी ये मर्ज़ ठीक हो जाएगी। तो नाजरीन, सांस की तंगी, बलगमी और खुश्क खांसी के लिए होम्योपैथिक की बेहतरीन मेडिसिन आर्सेनिक एल्बम 30 और स्पोंजिया टोस्टा 30, ये दोनों मेडिसिन आपने लेनी है और बर वक्त ज़रूरत एमरजेंसी आपने 1 चम्मच पानी में 2-2 कतरे डालकर इस्तेमाल करनी है। 15-15 मिनट के वक्फे से 2-3 बार इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको फौरी सुकून हो जाएगा और आप पुरसुकून नींद सो सकेंगे। और अगर आपका सांस की तंगी और खांसी का मसला मुसलसल है तो फिर आप सुबह दोपहर शाम 2-2 कतरे 1 चम्मच पानी में डालकर 1-1.5 माह इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आपका ये जो खांसी और सांस की तंगी का मुसलसल मसला है ये हल हो जाएगा और आप मुझे दुआएं देंगे। तो नाजरीन, मज़ीद मालूमाती वीडियोस के लिए हमारा चैनल अलशाफी ऑनलाइन देखते रहें। डॉक्टर मोहम्मद सरफराज और अलशाफी ऑनलाइन टीम को इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।